कबूतर के बाजू में पता नहीं क्या हो गया है। ये इसका एक बाजू लटक गया है, देख सकते हैं अजीब से इसके। ये यहाँ पर कुछ फूला हुआ सा दिख रहा है और ये इसका बाजू पूरा लटका पड़ा है, काम ही नहीं कर रहा। देख सकते हैं आप, बिल्कुल नहीं उड़ रहा है ये। अगर किसी को इसका, देखें आप, बिल्कुल लटका हुआ है। अगर किसी को इसका इलाज पता हो तो बताएं, तो हमारा कबूतर बिल्कुल बेकार हो गया है, उड़ ही नहीं रहा है। पता नहीं ये कैसे हुआ, लेकिन कबूतर अच्छा है हमारा, इस वजह से हम इसको बेच नहीं रहे हैं। हम सोच रहे हैं ठीक हो जाए। पता हो किसी को तो बताएं।